तो गाइस स्वागत है आपका फिर से एक और कैंपिंग वीडियो में। चलो आज लोकेशन पे पहुंच के वीडियो की शुरुआत कर रहा हूं मैं। तो आज की लोकेशन रहने वाली है ये। भाई लोकेशन तो बहुत प्यारी है यहाँ पे। तो सबसे पहले झटपट टेंट पिच करते हैं। ये अपना सबसे फास्ट पिच होने वाला टेंट है। तो गाइस यार बताओ पहले ये लोकेशन कैसी है, नज़ारे कैसे हैं यहाँ के। उम्मीद है आपको पसंद आ रही होगी। आजकल तो वैसे भाई नज़ारे इतने बेहतरीन होते हैं ना, पूछो मत। और साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आप में से 73% लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया है। तो यार एक सेकंड में हो जाता है तो कर दो, और एक फ्री भी है, ठीक है। तो देखते हैं आज कितने सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं। आज रिकॉर्ड तोड़ बढ़नी चाहिए, देखते हैं। तो देखते कितना आप सपोर्ट करते हैं, है ना। चलो भाई अभी झटपट टेंट पिच करते हैं, बहुत काम है। आज मैंने कुछ एक्स्ट्रा प्लान भी किया है, उसके लिए मुझे भाई थोड़ी लकड़ियाँ भी चाहिए। आज मैं बॉन फायर भी करूँगा, बारिश में बॉन फायर। भाई ये कुछ अलग होने वाला है, ट्राई करेंगे। अभी श्योर तो नहीं हो कि मुझे लकड़ियाँ मिल जाएंगी या फिर मैं आग लगाऊँगा, देखते हैं। फिर भी ट्राई फुल रहेगी। और साथ में पानी चाहिए। पानी आजकल ना थोड़ा पास में पानी मिल जाता है आसपास ही, तो देखते हैं। मैं आज पानी लेके नहीं आया हूँ। चलो इसके साथ अभी टार भी लगा लेते हैं, क्योंकि बारिश होने के पूरे चांसेस आज भी। तो फिर बाद में लगाने से अच्छा कि अभी इसको लगा लो मैं। चलो भाई टार भी सेट हो चुका है अपना। अब सामान रखते हैं अंदर और जाते हैं लकड़ियाँ और पानी लेने। गाइस आप देख सकते हैं पानी देखो पहाड़ों के अंदर से निकल रहा है। इस टाइम पे ना मानसून के टाइम पे हर जगह पानी मिल जाता है इजीली, तो फिर पानी के लिए ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। और अपना जो टेंट है ना उस वाले टॉप में है, तो पानी नज़दीक है। तो यार लकड़ी और पानी इकट्ठा करते करते पूरी रात हो गई। चलो भाई अब जाके अपना जो सारी चीज़ें कंप्लीट हुई, पर पूरी रात ही हो गई आज तो ये पाइन की लकड़ियाँ हैं तो शायद जल जाएंगी, देखते हैं। अच्छा आप बहुत सारे लोग बोल रहे थे ना कि ये वाली नाइफ़ कहाँ से लें, तो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा armorarrow.com, जहाँ पे आपको बुशक्राफ्ट नाइफ़ मिलेगी। मल्टीपल काम इससे कर सकते हैं आप, चॉपिंग इससे कर सकते हैं आप, लकड़ियाँ काट सकते हैं और बहुत कुछ। अगर आपको कोई बाई करना है तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है armorarrow.com का, जहाँ से आप कैंपिंग के सारे गियर बाई कर सकते हैं। देखो मस्त लकड़ियाँ कट गई।
थोड़ी बहुत लकड़ियाँ अपनी हो चुकी हैं। अभी थोड़ी बहुत अब ना थोड़ी बूंदाबांदी भी शुरू हो चुकी है। अब पहले तो अपना जो स्टोव है या मिनी बारबेक्यू सेटअप है इसको फिट करते हैं। और आज काफ़ी टाइम बाद अपना खाना बनेगा आग में। लास्ट टाइम कब बना था मुझे खुद याद नहीं, बहुत टाइम हो गया वैसे। चलो आज बनाते हैं। और लास्ट वीडियो में ना किसी ने कमेंट किया था कि आप ना भाई जो वहाँ का लोकल फूड है कुछ इस टाइप से बनाओ, तो आज वो भी ट्राई करेंगे। क्योंकि अभी अपने पास ना खाने के लिए मार्केट मैं काफ़ी टाइम से नहीं गया हूँ, क्योंकि आपको पता है कि पहाड़ों में अभी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है तो रोड सारी बंद हैं, तो भाई कुछ ऐसा है नहीं। तो आज कुछ बनाएंगे ऐसा जो लोकल वाला। पहले तो देखना है कि लकड़ियाँ जलती भी हैं या नहीं, उसके बाद जो होगा जो भी होगा। चलो भाई अभी इसमें डालते हैं लकड़ियाँ, देखते हैं भाई जलती हैं नहीं। तो यार आग तो जल गई बढ़िया यार, मुझे लगा नहीं था कि आग जलेगी पर जल रही है, सही है। और ऊपर से ठंड लग रही थी, जैकेट वैकेट पहन लिया। अभी मन कर रहा है एक भाई धुआं थोड़ा आएगा मुझे लग रहा है। अभी मन कर रहा है एक चाय बना के चाय पी ली जाए, है ना। आज मैं लेके आया हूँ घर वाला दूध, तो वो दूध डालते हैं। आज टार पे लगा रखा है तो मज़ा आएगा, ऐसे आग भी जलाएंगे, साथ में कुकिंग भी होगी, ऐसे बैठ के मज़े लेंगे आज कैंपिंग के फुल। हो सकता है वीडियो थोड़ी ढंग से ना बने पर मज़ा आएगा कैंपिंग में। ये डाला चीनी, चाय पत्ती, बारिश अब बढ़ने लगी है और साथ में अपनी चाय भी उबल चुकी है। चलो भाई अब डालते हैं कप में और पीते हैं इस बढ़िया से मौसम के साथ। तो गाइस चाय पीने के बाद मस्त से 1 घंटा बैठा हूँ मैं पूरी बारिश के साथ, बारिश के साउंड के साथ। भाई जो मज़ा आया चाय पीने में, मज़ा आ गया। अभी टाइम हो चुका है अपना डिनर बनने का,
तो आज के डिनर में मैंने जैसे कि मैंने बताया था कि आज के डिनर में कुछ जो लोकल एक डिश है बनाने वाला हूँ, जिसको बोलते हैं पतलूड़। उत्तराखंड में पतलूड़ बोलते हैं। जो बनता है अरबी के पत्तों से, उस पर बेसन का जो बैटर बना के ऊपर से लगाया जाता है, फिर उसको फोल्ड करके स्टीम करके फिर उसको फ्राई किया जाता है। तो आपके यहाँ क्या बोलते हैं उसको, कमेंट जरूर करना। तो आज मैं वही चीज़ बना रहा हूँ। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले लेंगे हम, पहले तो बनाएंगे बेसन का घोल। ये आ गया बेसन। चलो मसाले डालते हैं इसमें। थोड़ा सा हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, थोड़ी काली मिर्च, नमक, गरम मसाला थोड़ा। अब जाएगा पानी। इसको थोड़ा थोड़ा गाढ़ा ही रखेंगे ताकि इसको पत्तियों पे हम लगा सकें। चलो भाई, बैटर बन चुका है अपना। अभी ये है अपने अरबी के पत्ते, जो कि मैं लेके आया हूँ, जो सॉफ्ट वाले रहते हैं ना, ये वाले पत्ते लेके आया हूँ। तो इनमें इसके ऊपर अब लगाएंगे बेसन का जो घोल है, इनके ऊपर लगाएंगे। तो चलो भाई, देखो ये एकदम सॉफ्ट वाले पत्ते हैं। इसके ऊपर फिर एक और पत्ती डालेंगे हम, फिर सेम वही इसके ऊपर भी हम लगा देंगे बेसन। अब इसको हल्का सा फोल्ड करके ऐसे फिर रोल करेंगे पूरा। कुछ ऐसे। कुछ ऐसे। अभी अपना अगला प्रोसेस होगा इनको स्टीम करना। अब लग रहा है बारिश तेज़ हो रही है, बड़ी बड़ी बूंदें गिरनी शुरू हो चुकी हैं। और हम यहाँ पे करेंगे स्टीम। इसको डालते हैं इसके अंदर। चलो भाई, पानी उबल चुका है और इसमें स्टीम बनना शुरू हो चुका है। अब इसको डालते हैं इसके अंदर।
फिर ऊपर से पैन से कवर कर देंगे। अभी देखो इनको निकाल लिया मैंने और इसको काटते हैं छोटे छोटे पीसेस में। देखो यार अभी तो ऐसा लग रहा है जैसे कि फिश हो। इनको ऐसे छोटे छोटे पीस में काट के इनको तेल में फ्राई करेंगे। देखो चलो अब फ्राई भी कर लिया जाए जल्दी। जैसे तैसे भाई इनको मैंने फ्राई करने के लिए डाल दिए हैं। बारिश की बूंदें आ रही हैं और ऊपर से कीड़े ना डायरेक्ट तेल में गिर रहे हैं, तो भाई जल्दी जल्दी करना होगा मुझे। लाइट सामने आ रही है तो सारे कीड़े यहीं को आ जा रहे हैं, तो जल्दी जल्दी कर लेते हैं। तो गाइज़ अपना जो पतूड़ है ना वो रेडी हो चुका है देखो। पर यार आज खाना बनाते हुए इतनी परेशानी हुई है ना भाई साहब, कीड़े और बारिश। अब पता नहीं ना टारपे का जो टेंट का फेस है ना वो इस साइड को है और वहाँ से चल रही इधर को हवाएं, तो जिसकी वजह से बहुत मुश्किल हो रहा है। ऊपर से इतने कीड़े मकोड़े गए हैं तेल में भाई, मुझे तो नहीं पता ये नॉनवेज बन चुका है भाई। इधर में सारे गए हैं, क्या बताऊँ। अब क्या ही कर सकते हैं ना, ऐसे खाना पड़ेगा। तो जैसे तैसे बना रखा है मैंने, चलो शुरू करते हैं यार। मुझे काफ़ी एकदम फिश लग रहा है, मस्त। पर देखना पड़ेगा कि कोई कीड़ा वड़ा ना हो। सबसे मुश्किल रहा भाई कुकिंग करते हुए आज अब तक। जब से मैं कैंपिंग कर रहा हूँ ना तब से पहली बार ऐसा हुआ कि भाई इतने सारे कीड़े मकोड़े आ गए, वो भी सीधे तेल में जा रहे हैं बार बार। चलो टेस्ट करते हैं कैसा बना है। क्या मस्त है यार। मेयोनीज के साथ ट्राई करेंगे। बना काफ़ी टेस्टी है लेकिन सो गुड मॉर्निंग गाइस। सुबह के 8 बज चुके हैं। आज थोड़ा मैं लेट उठा हूँ आज, क्योंकि सुबह तो लगातार बारिश हो रही थी। थोड़ी देर पहले बारिश रुकी है और ज़्यादा यार तबीयत हो गई थी मेरी कल ख़राब, क्योंकि आपको पता ही है कल जैसे मैं खाना खा रहा था उसके बाद मैंने ज़्यादा शूट किया नहीं। इतनी भयंकर बारिश हुई है उसके बाद मैं टेंट से बाहर निकला ही नहीं। और आपको पता ही है बड़ी मुश्किल से खाना बना था कल भाई, जैसे तैसे बना लिया था, है ना। और उसके बाद भाई बारिश लगातार हो रही थी और मस्त नींद आई सुबह 7:30 बजे तक। और अभी बज रहे हैं 8। ब्रेकफास्ट के लिए कुछ है नहीं, तो पैकिंग करते हैं और जाते हैं यहाँ से। ज़्यादा अभी मौसम देखो चारों तरफ पूरे बादल
काफ़ी अच्छा लग रहा है, पर अभी जाना पड़ेगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी एक और वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय। कल मैंने ये अपना जो बारबेक्यू है ये जलाया था, तो भाई साहब इसमें इतने कीड़े हैं ना, अभी भी पूछो मत। पूरा प्लान चौपट कर दिया कल। बर्तन वर्तन धोने हैं, उसके बाद निकलते हैं।